Good morning, students. Today we will do chapter number 5 in English literature, that is Sniffles the crocodile and Punch the butterfly. Now, students, in this chapter we will learn about two friends. Who are the two friends? A crocodile and butterfly. ये जो क्रोकोडाइल और बटरफ्लाई है ना, इन दोनों की फ्रेंडशिप के बारे में हम लोग इसमें पढ़ेंगे. वी विल लर्न अबाउट फ्रेंडशिप. ओके. एंड व्हाट वाज द नेम ऑफ द क्रोकोडाइल? Crocodile's name was Sniffles and the butterfly's name was Punch. Okay. And see, in this chapter we will learn about protecting animals. That means we should protect animals. Okay. Animals also are a part of nature, है ना. एनिमल्स जो हैं वो हमारे नेचर के पार्ट हैं और बहुत ही ब्यूटिफुल पार्ट ऑफ द नेचर है दैट गॉड हैज़ मेड, इज़न्ट इट? सो वी शुड प्रोटेक्ट देम. ओके. नाउ स्टूडेंट्स, let us first read the chapter. Let us see what is given in the chapter. See. Can a crocodile that is not brave enough save his friend and become a hero? इस चैप्टर में हम लोगों को क्या देखना है? मेन थिंग, एक क्रोकोडाइल है जो ब्रेव नहीं है. और आपने क्रोकोडाइल्स देखे होंगे, है ना. दे आर सो फियर्सफुल, है ना. दे आर वेरी फियर्सफुल और बहुत ही फियर्स होते हैं और बहुत ब्रेव होते हैं. दे डू नॉट गेट फियर्ड, इज़न्ट इट? उनको तो डर नहीं लगता है. लेकिन इस चैप्टर में जो क्रोकोडाइल है वो ब्रेव नहीं है बिल्कुल भी. ही इज़ नॉट एट ऑल ब्रेव, बट इन द एंड ऑफ द चैप्टर ही बिकम्स अ हीरो. ओके. वही क्रोकोडाइल जो ब्रेव नहीं है वो एंड में हीरो बनता है. लेट अस सी हाउ दिस बिकम्स. ओके, हाउ दिस हैपन्स. Let us read the chapter. In the swamp on the far side of the forest lived Sniffles the crocodile. Okay, एक स्वॉम्पी एरिया था, यानी कि मिट्टी वाला एरिया था एक रिवर साइड में. वहाँ एक क्रोकोडाइल रहता था. क्रोकोडाइल्स थे बहुत सारे, लेकिन उन सब क्रोकोडाइल्स में एक क्रोकोडाइल जिसका नाम स्निफल्स था वो भी वहीं रहता था स्वॉम्पी एरिया में. ओके. Sniffles was always shedding big crocodile tears or going sniff, sniff. Even his mum was quite tired of him and would say, "Stop sniveling and crying. Start behaving like a crocodile. Go hunt for your food." Okay, ये जो Sniffles था ना, ये जो crocodile, वो हमेशा बिग क्रोकोडाइल टीयर्स शेड करता रहता था. मीन्स वो हमेशा रोता ही रहता था. व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय क्रोकोडाइल टीयर्स? क्रोकोडाइल टीयर्स जो होते हैं ना, जो इनको झूठा टीयर्स कहते हैं ना, झूठ मूठ रो रहा है, उनको भी क्रोकोडाइल टीयर्स कहते हैं, है ना. तो ये जो क्रोकोडाइल था ना स्निफल्स, ये हमेशा रोता ही रहता था. स्निफ स्निफ उसकी रोने की आवाज़ आती रहती थी. तो उसकी जो मदर थी वो भी उससे बहुत परेशान हो गई थी. शी वॉज ऑल्सो वेरी टायर्ड ऑफ हिम. और वो क्या कहती थी इससे, स्निफल से क्या कहती थी उसकी मदर कि स्टॉप स्निवलिंग एंड क्राइंग. कहती थी तुम हर वक्त ये स्निवलिंग जो है, हर वक्त कंप्लेन करना और हर वक्त रोते रहना, ये सब बंद करो और तुम एक क्रोकोडाइल की तरह बिहेव करना शुरू कर दो. और वो क्या कहती थी? गो हंट फॉर योर फूड. कहती थी उसकी मदर कि तुम अपना फूड खुद से हंट करो, खुद से ढूंढ कर अपना पेट भरो. Sniffles would burst into tears at the thought of eating another animal. Sniffles जो था ना, लेकिन उसका हार्ट बहुत ही सॉफ्ट था, बहुत ही सॉफ्ट हार्ट था. वो किसी को भी नुकसान नहीं पहुंचाना चाहता था, किसी को भी दुख नहीं देना चाहता था.
तो उसके ध्यान में जब भी आता था कि मुझे खाना खाने के लिए एक दूसरे एनिमल को मारना पड़ेगा, उसको किल करना पड़ेगा, तो उस बात से भी, उस सोच से भी वो रोने लगता था, बहुत रोता था इस वजह से। ओके, सो मम एंड डैड हैड टू फीड स्निफल्स एवरी डे। और उसकी इसी हैबिट की वजह से कि वो किसी भी एनिमल को नहीं मार सकता, ओके, तो उसकी इस हैबिट की वजह से उसके पेरेंट्स को, उसकी जो मदर क्रोकोडाइल एंड फादर क्रोकोडाइल थे ना, उन दोनों को इसको खाना देना पड़ता था, उन दोनों को ही हंट करना पड़ता था और उसके लिए फूड लाते थे ताकि वो खा पाए, है ना, नहीं तो वो तो हंटिंग बिल्कुल नहीं कर पाएगा, isn't it? Come to the next page, students, that is page number 44. Sniffles did not want to be a crocodile. I am so ugly, he thought, bursting into tears. He did not even live like crocodiles did. Sniffles जो था ना, वो बिल्कुल भी क्रोकोडाइल नहीं बनना चाहता था। वो सोचता था कि क्रोकोडाइल्स कितने अगली होते हैं, सुंदर नहीं होते हैं बिल्कुल भी, और इस बात से भी वो फिर रोना शुरू कर देता था कि मैं कितना सुंदर नहीं हूँ, और इसी वजह से वो सोचता था कि मैं क्रोकोडाइल नहीं होता तो अच्छा होता। सी, ही डिड नॉट इवन लिव लाइक क्रोकोडाइल्स, और वो क्रोकोडाइल्स जैसे दूसरे क्रोकोडाइल्स रहते हैं ना, उनकी तरह वो लाइफ स्टाइल नहीं बिताता था। His friend was Punch, a golden yellow butterfly. क्रोकोडाइल के फ्रेंड्स तो क्रोकोडाइल होना चाहिए, है ना, लेकिन उसका फ्रेंड कौन था? एक बटरफ्लाई। और उस बटरफ्लाई का कलर क्या था? उसके विंग्स के गोल्डन येलो। ओके, एक गोल्डन येलो कलर की बटरफ्लाई थी, वो उसकी बेस्ट फ्रेंड थी। ओके, पंच वांटेड टू बी बिग एंड स्ट्रॉन्ग। इमेजिन स्टूडेंट्स, बटरफ्लाइज जो होती हैं वो कितनी नाजुक होती हैं ना, कितनी वीक होती हैं, लेकिन पंच जो था ना, जो बटरफ्लाई, वो बहुत बिग एंड स्ट्रॉन्ग बनना चाहता था। So Punch always had her feeler curled into a fist, saying, "Look out! I will punch you in the mouth." ओके, तो वो क्या करता था? अपना जो फीलर है, आपने नोटिस किया होगा ना, बटरफ्लाइज के सर पर देखिए 2 फीलर्स होते हैं, ये जो 2 ऊपर फीलर्स हैं ना, 2 लाइंस है ना, वो क्या करता था? इन्हीं फीलर्स को वो कर्ल कर लेता था, गोल गोल घुमा लेता था एक फिस्ट बनाने के लिए। ओके, एक राउंड शेप दे देता था, छोटा सा कर्ल करके फिस्ट की तरह, और फिर वो अपने फ्रेंड क्रोकोडाइल को क्या बोलता था? लुक आउट, तुम ध्यान दो, मैं तुम्हें एक पंच मारने वाला हूँ। क्या बोलता था? लुक आउट, आई विल पंच यू इन द माउथ। ओके, ये दोनों, ये क्रोकोडाइल और ये बटरफ्लाई इसी तरह दिन भर ऐसे ही खेलते रहते थे। ओके, इस बटरफ्लाई को क्रोकोडाइल की बहुत अच्छी फ्रेंडशिप लगती थी, और क्रोकोडाइल को ये बटरफ्लाई ही पसंद आता था, वो दूसरे क्रोकोडाइल से नहीं खेलता था। ओके, दे मेड a very funny pair. Imagine, क्रोकोडाइल एंड बटरफ्लाई, इन दोनों की फ्रेंडशिप बहुत ही फनी लगती थी। Sniffles swimming with Punch perched on his head. The other crocodiles would laugh and make fun of them. That did not bother Sniffles. He continued crying, sniffling, and being friends with Punch. Okay, और स्निफल्स और जो ये पंच थे ना, ये लोग दोनों दिन भर पानी में ऐसे ही स्विम करते रहते थे। ये बटरफ्लाई स्निफल्स के सर के ऊपर बैठी रहती थी, और ये लोग पानी में ऐसे ही मस्ती करते रहते थे। They used to have fun together. ओके, एक दूसरे के साथ दोनों बहुत मज़े करते थे। और जो दूसरे क्रोकोडाइल्स थे, अदर क्रोकोडाइल्स जो थे, वो इन दोनों को देखकर बहुत मजाक उड़ाते थे इनकी, बहुत ही, और हंसते थे इनके ऊपर कि ये कैसे पैर बनाया हुआ है इन लोग दोनों ने, इन दोनों का कोई पैर नहीं बनता है ना, इनके कैसे इन लोग दोनों एक दूसरे से फ्रेंडशिप किए हुए हैं, और इनके ऊपर बहुत हंसते थे।
लेकिन उनके हंसने का कोई भी असर ये क्रोकोडाइल जो है स्निफल्स के ऊपर भी नहीं होता था और ना ही पंच के ऊपर होता था। दोनों एक दूसरे के साथ बहुत खुश रहते थे। ओके। One sunny afternoon, Punch settled herself near Sniffles' ears and told him, "I have seen two men come this way with guns. They want to kill crocodiles for their skins." एक दिन पंच स्निफल्स के कान के पास बैठकर उसने हल्के हल्के स्निफल्स को एक इन्फॉर्मेशन दी, उसको एक बात बताई कि पंच ने जो बटरफ्लाई है उसने 2 men 2 आदमियों को गन्स के साथ आते हुए देखा है। ओके, 2 men आर कमिंग विथ गन्स। और उसने क्या बताया कि वो दोनों जो मैन हैं, जो हंटर्स हैं, वो लोग क्रोकोडाइल्स को मारने के लिए आ रहे हैं ताकि क्रोकोडाइल्स के स्किन वो लोग ले पाएं। ओके। Don't these men have skins of their own? asked a puzzled Sniffles. Now Sniffles तो बहुत ही सीधा था ना, he was very innocent. जो Sniffles था वो बहुत ही innocent था। ओके, तो वो इससे पंच से क्या पूछता है कि उन दोनों आदमियों के पास, उन दोनों हंटर्स के पास क्या उनकी खुद की स्किन नहीं है जो वो लोग क्रोकोडाइल्स की स्किन लेने आ रहे हैं? I don't know, Sniffles, said Punch. Tell the other crocodiles and hide. पंच ने लेकिन उससे क्या कहा, इसके बारे में तो मुझे नहीं पता कि स्किन वो लोग क्यों लेने आ रहे हैं, लेकिन उसने उनसे क्या कहा कि तुम और सारे क्रोकोडाइल्स को भी बता दो और सब लोग छुप जाओ। ओके, पंच ने क्या कहा, तुम लोग वो दोनों हंटर्स के आने से पहले सारे क्रोकोडाइल्स जो है वो लोग जल्दी से छुप जाओ। पंच, दे माइट शूट यू। ओह, व्हाट विल आई डू, सेड स्निफल्स सोबिंग। लेकिन ये जो स्निफल्स था उसको अभी भी अपने फ्रेंड पंच की बहुत केयर थी, बहुत केयरिंग था वो अपने फ्रेंड के तरफ। ओके, उसने क्या कहा कि लेकिन पंच वो लोग तुम्हें भी तो शूट कर देंगे, फिर मैं क्या करूँगा। उसने ऐसा क्यों कहा, क्योंकि उसका एक ही फ्रेंड था ना, उसका सिर्फ एक ही फ्रेंड था और वो पंच ही था। तो उसने कहा अगर उन लोगों ने तुम्हें भी शूट कर दिया फिर मैं क्या करूँगा, और वो फिर से रोने लगा। People catch butterflies with nets and pin them to a board. My grand aunt told me, said Punch and flew away. ओके, और दूसरी इन्फॉर्मेशन पंच ने क्या दी स्निफल्स को कि ये जो हंटर्स हैं ना पीपल, वो लोग बटरफ्लाइज को भी पकड़ते हैं, वो लोग बटरफ्लाइज को भी शूट करते हैं या उनको हंट करते हैं और उनको क्या करते हैं, ये ब्यूटीफुल बटरफ्लाइज को अपने बोर्ड में पिन कर देते हैं। ओके, टू मेक देयर हाउस लुक ब्यूटीफुल। सो ये किसने बताया था पंच को, उसकी ग्रैंड आंट ने बताया था। और ये कहकर पंच फिर उड़ गया। ओके, सो स्टूडेंट्स, हियर वी कंप्लीट पार्ट 1 ऑफ दिस चैप्टर। The students come to page number 45. Here we will start. Now we will start part 2 of this chapter. That is Sniffles the crocodile and Punch the butterfly. So students, let us start with part 2. Part 1 में हमने क्या देखा कि स्निफल्स और पंच जो थे वो दोनों बहुत ही अच्छे फ्रेंड्स थे और दोनों एक दूसरे की बहुत केयर करते थे एंड बोथ ऑफ देम यूज्ड टू हैव फन टुगेदर, है ना। नाउ स्टूडेंट्स, और उसमें बटरफ्लाई जो थी पंच ने स्निफल्स को क्या इन्फॉर्मेशन दी कि 2 hunters are coming to shoot crocodiles for their skins and they also shoot butterflies to pin them on the board, है ना। इस इंफॉर्मेशन के साथ हमारा पार्ट 1 कंप्लीट हो गया था।
Now we will start with part 2. Let us read. The other crocodiles heard Sniffles crying and shouting, "Men coming to kill us! Hide! Hurry! Hide!" At first, the other crocodiles did not believe Sniffles, but then they heard the men's footsteps. ओके, स्निफल्स को जब इन्फॉर्मेशन मिल गई कि मैन आ रहे हैं क्रोकोडाइल को शूट करने के लिए, वो जल्दी जल्दी सारे क्रोकोडाइल्स के पास गया और उसने फ़ौरन बहुत ज़ोर ज़ोर से चिल्ला कर सबको इन्फॉर्मेशन दी कि मैन कमिंग टू किल अस, 2 मैन आ रहे हैं हम लोगों को मारने के लिए, किल करने के लिए, जल्दी जल्दी सब छुप जाओ, है ना। उसने ये इन्फॉर्मेशन दी सबको। पहले क्या हुआ, एट फर्स्ट जो दूसरे क्रोकोडाइल्स थे ना, वो स्निफल्स को बिलीव नहीं कर रहे थे। दे डिड नॉट बिलीव स्निफल्स, बट देन दे हर्ड द मेन्स फुटस्टेप्स। लेकिन फिर उन लोगों को इन मेन्स के चलने की आवाज़ आई। The crocodiles went deep into the river and left some rotten logs floating on the water. इन crocodiles ने क्या करा, वो लोग जो रॉटन लॉग्स होते हैं, जो लकड़ियाँ होती हैं ना, जो सड़ जाती हैं बिल्कुल, तो उनकी भी बॉडी कैसी हो जाती है, क्रोकोडाइल्स की तरह हो जाती है, लगती है दूर से जैसे क्रोकोडाइल हो, है ना। वो गल के और उसके बॉडी जो होती है वो रफ सरफेस जैसी हो जाती है। तो जब दूर से उनको देखते ना, ऐसा लगता है जैसे क्रोकोडाइल्स हों। तो उन क्रोकोडाइल्स ने क्या करा, ऐसे ही रॉटन लॉग्स को पानी में छोड़ दिया और वो लोग खुद नीचे डीप वाटर में जाकर छुप गए। The men shot at the logs which looked like crocodiles from afar. जो मैन आए थे ना गन्स लेकर, उन लोगों ने इन्हीं रॉटन लॉग्स के ऊपर शूटिंग शुरू कर दी। उन लोगों को लगा कि ये क्रोकोडाइल्स हैं। The men could not see any crocodiles, only hundreds of butterflies that flew into their faces and hair. उन लोगों को कोई भी क्रोकोडाइल मिला ही नहीं, एक भी क्रोकोडाइल नहीं दिखा। और उन लोगों ने कहा तो उन लोग सोचे कि यहाँ तो क्रोकोडाइल्स नहीं है, और उनको डिस्टर्ब करने के लिए क्या करा, पंच अपने सारी बटरफ्लाई फ्रेंड्स को ले आई और इन लोगों ने इनको इतना डिस्टर्ब करा, उनके सर में, उनके मुंह पर ऐसे फ्लाई कर रही थी बटरफ्लाइज ताकि वो लोग शूटिंग नहीं कर पाए सही से। ओके, shaking their heads and trying to brush off the butterflies, they said, "There are no crocodiles here. We will bring nets and catch butterflies." And off they went. All the crocodiles got together and thanked Punch and the other butterflies. जब उन दोनों आदमियों ने, उन दोनों हंटर्स ने देखा कि क्रोकोडाइल्स तो है ही नहीं, और ऊपर से उनको ये बटरफ्लाइज इतना डिस्टर्ब कर रहे थे कि उनको अपना सर इतना ज़ोर ज़ोर से शेक करना पड़ रहा था और सारी बटरफ्लाइज को हाथ से उड़ाना पड़ रहा था, है ना। तो उन्होंने कहा कि यहाँ तो क्रोकोडाइल्स है ही नहीं। नेक्स्ट डे उन्होंने क्या कहा, वी विल कम नेक्स्ट डे, वो लोग फिर से वापस आएंगे। अब की बार वो लोग क्या लेकर आने वाले थे, नेट्स। ओके, वो लोग बटरफ्लाइज को पकड़ने के लिए नेट्स लेकर आने वाले थे। ओके, और ये कहकर वो लोग चले गए। जब वो चले गए तो सारे क्रोकोडाइल्स बाहर आ गए, डीप वाटर में से बाहर आए। उन सब ने पंच और सारी बटरफ्लाइज को बहुत थैंक यू कहा, क्योंकि उन लोगों ने इन सारे क्रोकोडाइल्स की लाइफ बचाई ना, है ना। The next day, the crocodiles saw men with nets. Sniffles remembered Punch telling him about nets. "Punch, the nets! Come here quick! The men with nets have come." Okay, दूसरे ही दिन, the next day, crocodiles ने क्या देखा कि वही मैन जो गन्स लेकर आए थे वो अब नेट्स लेकर आए हैं। और स्निफल्स को याद था कि पंच ने उसको क्या बताया था कि पीपल कैच बटरफ्लाइज, पीपल जो है वो बटरफ्लाइज को पकड़ते हैं अपना घर सुंदर बनाने के लिए, ताकि वो उन बटरफ्लाइज को अपने बोर्ड में पिन अप कर दें, है ना। तो उसको याद आ गया, उसने जल्दी से
पंच से कहा कि पंच देखो मैन जो हैं जो कल आए थे वो लोग नेट्स लेकर आए हैं, तुम लोग जल्दी से इधर आ जाओ क्योंकि द मैन हैव कम विथ नेट्स. सो स्टूडेंट्स, वी कंप्लीट पार्ट 2 हियर. Now students, we will do part 3 of the chapter Sniffles the crocodile and Punch the butterfly. Now in part 3 students, we will see how Sniffles have shown his bravery. पार्ट 3 में अब हम देखेंगे कि स्निफल्स जो हमेशा रोता रहता था और कभी भी क्रोकोडाइल्स की तरह बिहेव नहीं करता था, हमेशा डर के रहता था, उसने अपनी ब्रेवरी किस तरह शो की, उसने किस तरह अपने फ्रेंड्स बटरफ्लाइज को बचाया उन मैन से, हंटर्स से. ओके, लेट अस रीड फर्स्ट. All the crocodiles came to the river bank. The butterflies settled on the heads and backs of the crocodiles. ओके, पार्ट 2 में हम लोगों ने क्या देखा था कि स्निफल्स को पता चल गया था कि मैन अब नेट लेकर आए हैं बटरफ्लाइज को पकड़ने के लिए. उसने फ़ौरन सबको इन्फॉर्म कर दिया कि तुम सारी बटरफ्लाइज हम लोगों के पास आ जाओ, है ना. और जो जितने भी थे सारे बटरफ्लाइज जो थे ना वो सब क्रोकोडाइल्स के ऊपर बैठ गए थे. ओके, और जो क्रोकोडाइल्स थे वो रिवर बैंक के पास पहुंच गए. रिवर बैंक इज नदी का जो बिल्कुल किनारा होता है ना, वहाँ पहुंच गए सारे क्रोकोडाइल्स और बटरफ्लाइज उनके ऊपर बैठे हुए थे. A few of the crocodiles made a circle around the men as they came closer. कुछ क्रोकोडाइल्स ने क्या करा, उन्होंने जाकर उन दोनों मैन को घेर लिया. उनके चारों तरफ सारे क्रोकोडाइल्स आ गए. ओके, और जैसे ही वो लोग क्लोज आए, जैसे ही वो मैन बटरफ्लाइज के पास आ रहे थे, रिवर बैंक के पास आ रहे थे, क्रोकोडाइल्स ने क्या करा, उन दोनों मैन को घेर लिया, उन दोनों मैन के आसपास सर्कल बना लिया. दे स्नैप्ड देयर जॉज, और उन लोगों ने इतनी ज़ोर ज़ोर से अपने जॉज बजाए. स्निफल्स वॉज इन द फ्रंट नैशिंग हिज टीथ एंड विपिंग हिज टेल अराउंड मोस्ट मेनसिंगली. और स्निफल्स जो था ना वो सबसे ज़्यादा ब्रेव बना हुआ था. उसने क्या करा, वो भी बहुत ज़ोर ज़ोर से अपने फियर्सफुल टीथ दिखा रहा था और उनको अपनी टेल से वाटर जो था इतनी ज़ोर ज़ोर से स्प्लैशिंग कर रहा था और बहुत ही फियर्सफुल लग रहा था, ताकि वो लोग दोनों जो हंटर्स थे ना वो बुरी तरह डर जाए. The men were so frightened that they took to their heels and ran out of the swamp. वो दोनों जो हंटर्स थे ना वो दोनों इतना ज़्यादा डर गए थे, बहुत बुरी तरह डर गए थे इन क्रोकोडाइल्स की ऐसी एक्टिविटी देखकर कि वो लोग फ़ौरन भाग गए वहाँ से, उस स्वम्पी एरिया से फ़ौरन वो लोग भाग गए. The other crocodiles were very proud of Sniffles as he had acted like a real crocodile. Now, जो crocodiles उनकी मजाक उड़ाया करते थे ना, उनका फन बहुत उनका फन करते थे, उनके ऊपर बहुत मजाक करते थे, हंसते थे कि ये जो स्निफल्स है ये कभी भी क्रोकोडाइल की तरह बिहेव नहीं कर रहा है. अब जो था ना वो सारे क्रोकोडाइल्स अब स्निफल्स के लिए बहुत प्राउड फील कर रहे थे कि स्निफल्स ने एक रियल क्रोकोडाइल की तरह बिहेव करा. Now Sniffles was also proud to be one. और स्निफल्स जो हमेशा रोता रहता था कि मैं क्रोकोडाइल नहीं होना चाहता, क्रोकोडाइल्स कितने अगली होते हैं, वो हमेशा ऐसा सोचता था ना, अब वो अपने आप को क्रोकोडाइल देखकर बहुत खुश था क्योंकि उसने अपने फ्रेंड की लाइफ सेव की थी. ओके, सो स्टूडेंट्स, हमने इसमें कितनी अच्छी फ्रेंडशिप देखी ना क्रोकोडाइल और पंच की. दोनों ने अपने अपने फ्रेंड्स की कितनी अच्छी केयर की, है ना, कितनी अच्छी तरह वो लोग दोनों एक साथ रहते थे और उन्होंने एक दूसरे को कभी भी नुकसान नहीं होने दिया, है ना.